कैसे हैं आप लोग? अगर आप दोस्तों टाइप सी टू टाइप सी डेटा केबल ढूंढ रहे हो जो फास्ट चार्जिंग पर सपोर्ट करता है, तो आपके लिए वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, क्योंकि मेरे पास अनबॉक्सिंग करने के लिए बोट की ब्रांडिंग के साथ आने वाला 100 वॉट सपोर्ट करता फास्ट चार्जिंग टाइप सी टू टाइप सी डेटा केबल है, जिसकी ए टू जेड अनबॉक्सिंग वगैरह करूँगा और ये बताऊँगा क्वालिटी वगैरह कैसी है, परचेजिंग वगैरह करना चाहिए नहीं, और परफॉर्मेंस वगैरह मेन इसकी कैसी है, हाँ ये कर लो पहले। अपने प्राइस में रिकमेंडेड इसको करना चाहिए कि नहीं। चलिए फिर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दूं वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि मैंने 100 वॉट को टाइप सी डेटा केवल आज तक नहीं अनबॉक्सिंग की है। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो फटाफट वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। अनबॉक्सिंग वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिए, और उसके बगल में बेल आइकन होगा उसे इनेबल कर सकते हैं, ताकि ऐसे कुछ कमाल की इंटरेस्टिंग डिटेल वीडियो आती रहती है उसे अपने फ़ोन पर सबसे पहले देख पाए। अच्छा, हमको सिखा रिया है। चलिए फिर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बॉक्स पैकिंग की बात करें तो बॉक्स पैकिंग जैसे देखते हैं सिंपल सी है। बेसिकली यहाँ पे बोर्ड वगैरह की ब्रांडिंग की गई है। यहाँ पे मैंने दिया पावर डिलीवरी चार्जिंग सपोर्ट 100 वॉट, बेसिकली 100 वॉट की पावर सपोर्ट वगैरह करता है चार्जिंग, तो काफ़ी अच्छी बात है। टाइप सी C400 इसका मॉडल नंबर है। तो बॉक्स पैकिंग सिंपल सी है, इधर ए टू जेड डिटेल वगैरह मेंशन किया गया जो आगे बताने वाला हूँ कैसे कैसे क्या क्या वर्किंग वगैरह करता है। तो देर न करते हुए ओपन करते हो दोस्तों, कुछ खास चीज़ें होती नहीं है, सिंपल सी होती है। तो ये दोस्तों कुछ नहीं है, यहाँ पे कार्ड वगैरह दिया गया था लेकिन कार्ड शायद मैंने कहीं डाल दिया। तो ये हमारा टाइप सी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करने वाला डेटा केबल है दोस्तों, जिसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ सबसे पहले कलर तो देख ही पा रहे हैं ब्लैक है। बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ दोस्तों तो बिल्ड क्वालिटी जो फैब्रिक मटेरियल है इस्तेमाल किया गया है ये तो ठीक ठाक लग रही है, लेकिन ये जो फिनिशिंग प्लास्टिक की बोर्ड की ब्रांडिंग की गई है तो मजबूत बिल्ड क्वालिटी, लेकिन जो जो बोर्ड की जो फिनिशिंग होती है ना, क्वालिटी होती है वो वाली यहाँ पे क्वालिटी देखने की नहीं मिलता। क्वालिटी चीपेस्ट सी लगती है। हाँ, मजबूती के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। अब कौन पकड़ के लेके आया इसे हैं? काफ़ी मजबूत डेटा केबल है, कोई दिक्कत नहीं, आसानी से यूज कर सकते हैं। एक पॉइंट ये आपको 1.5 मीटर के आसपास मिल जाएगा। 480 Mbps के हाई स्पीड डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। 5 वोल्ट 1 एम की सपोर्ट वगैरह करता है। और एक खास बात है कि इसमें 2 ईयर की वारंटी मिल जाती है। ब्रीडेड केबल है, मतलब काफ़ी मजबूत केबल है। मजबूती के मामले में जैसा बताऊँ दोस्तों, इसका कोई मुकाबला नहीं है, काफ़ी मजबूत केबल है। इससे आप 10-20 किलो खींच भी लेंगे कुछ तो इस केबल को नहीं होने वाला। लेकिन जो होती है ना, यहाँ पे देखिए जला जला सा लग रहा है, लेकिन जो फिनिशिंग बोर्ड की होनी चाहिए, जो मैंने उम्मीद की थी ऑर्डर करते समय, वो इस डेटा केबल में मुझे देखने के लिए नहीं मिली। तो ये मुझे थोड़ा डिसअपॉइंटिंग करता है, क्योंकि 100 वॉट चलो ठीक है, लेकिन क्वालिटी तो बोट काफ़ी अच्छी ब्रांड रिलायबल ब्रांड है, तो उसको ऐसी क्वालिटी नहीं निकालनी चाहिए। पता नहीं किस पर्पज से निकाला था। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। मेरे पास 100 वॉट का तो नहीं है, लेकिन 30 से 40 वॉट का मैंने फ़ोन चार्ज करके देखा है, काफ़ी अच्छे चार्ज वगैरह हो जाता है, कोई दिक्कत वगैरह नहीं आता। तो परचेज करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, लेकिन हाँ, एक चीज़ जो बताया, क्वालिटी बोट वाली नहीं मिलने वाली, क्वालिटी में डिसअपॉइंटिंग होने वाले। मजबूती के मामले में कोई दिक्कत वगैरह नहीं आने वाली। प्राइसिंग की बात करूँ तो मैंने उसके लिए अमेज़न से परचेज़ किया, 500 रुपये में परचेज वगैरह किया, जैसे 2 ईयर की वारंटी मिल जाती है, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको 100 वॉट ही रिकमेंडेशन है, मतलब 50-60 वॉट रिकमेंडेशन है, क्वालिटी वगैरह प्रेफर नहीं करता, क्योंकि 100 वॉट का डेटा केबल टाइप सी बहुत महंगे आते हैं, इसके लिए 500 मिल रहा है तो परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन आप क्वालिटी अगर बोट वाली पहले परचेज़ किए, बोट का कोई प्रोडक्ट वो सोच के परचेज़ कर रहे हैं, क्योंकि मैंने वही सोच के परचेज़ किया था कि वो क्वालिटी मिलेगी, तो आपको यहाँ पर डिसअपॉइंट होने वाला है। देख सकते थोड़ा सा यहाँ पे टेढ़ा सा भी लग रहा है, तो उसमें आपको कोई डिसअपॉइंटिंग 100% आप डिसअपॉइंटिंग होंगे। तो चलिए फिर दोस्तों आज के लिए इतना ही था। लिंक दे दूँगा, परचेज़ करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। मैं तो फिर रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि मैंने जिस पर्पज़ से परचेज़ किया था वो पूरा नहीं हुआ मेरा, तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। लेकिन आप जो जैसा बता आपका रिकमेंडेशन का, आपका ज़रूरत क्या है, उसके हिसाब से परचेज़ करना चाहेंगे तो लिंक मिल जाएगा। चलिए फिर दोस्तों आज के लिए इतना। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद। पे कि उसको मैंने बाटली में उतारा है। ये देवा, ये बाबा बाटली चीज ही ऐसी है।